तो भाई बड़े दिनों के बाद कम बैक हो चुका है। दुकान में आते दिख जाते जो भाई पंचिंग प्लेट पेंटिंग कर रहे थे और इधर दादा पाने कर रहे थे, तो हम आ जाते हमारा काम करने के लिए बाहर जो हमको दिया गया था। तो फिर फटाफट तो दिन की एक गर्म चाय के साथ तो फाइनली आधा काम कंप्लीट हो चुका है। फटाफट से करते हैं इसको चद्दर फिटिंग। तो फाइनली रात हो चुकी है और ये खिड़की भी कंप्लीट हो। अब हम आ चुके हैं इसको फिटिंग करने के लिए। तो फटाफट से बिठाते हैं इसको फ्रेम में। के बाद ये जो भाई देखते हैं इसकी फिटिंग देखने के बाद फटाफट से लगाते हैं इसके टाँके लगाना। फाइनली खिड़की हो चुकी है कंप्लीट और अब चलते हैं घर।